हेलो फ्रेंड्स, खुशी रेसिपी में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैंने मेजरिंग कप से आधा कप अदरक लिया है। अदरक को मैंने छील लिया है और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। तो अब अदरक के इन टुकड़ों को हमें मिक्सी के जार में डालना है। तो मैंने अदरक के पीसेस को मिक्सी के जार में डाल लिया है। अब ढक्कन लगाकर हम इसको पीस लेंगे। तो अदरक को मैंने बारीक पीस लिया है। अदरक की इस पेस्ट को हम एक कढ़ाई में निकाल लेते हैं। तो पूरे पेस्ट को मैंने कढ़ाई में निकाल लिया है। अब मेजरिंग कप से मैंने 1 कप गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया है। तो इसमें गुड़ के बड़े टुकड़े बिल्कुल भी नहीं है। तो इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। अब मैंने मिक्सी के जार में ही 2 चम्मच के समथिंग पानी लिया है। तो हम पानी को गुड़ में डाल देंगे। अब मैंने ये चकला लिया है जिस पर हम रोटियां बनाते हैं। इस पर ही हमें वड़ी को जमाना है। तो इस पर हम घी को डाल देंगे और अच्छे से फैला देंगे। तो घी को मैंने चकले पर फैला दिया है। हम चकले पर इसलिए जमाएंगे क्योंकि जो वड़ी है वो चकले पर से आसानी से निकल जाएगी। तो ये प्रोसेस हमें पहले ही करके रखनी है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। तो कढ़ाई को मैंने गैस पर रख दिया है। अब इसे हमें चलाते हुए अच्छे से पकाना है। गैस की फ्लेम को आप मीडियम टू लो करते हुए इसे पकाएं। गैस की आंच को हमें तेज बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर हम आंच को तेज रखेंगे तो ये मिश्रण है वो बहुत ही जल्दी जल जाएगा और पूरी रेसिपी हमारी खराब हो जाएगी। तो इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि हमने इसमें गुड़ डाला है और गुड़ बहुत ही जल्दी जलता है। तो आप देख सकते हैं जो गुड़ है वो भी गाढ़ा होने लगा है। अब इसमें हम हल्का सा फ्लेवर देंगे। तो फ्लेवर के लिए मैंने काला नमक लिया है। तो 1/4 चम्मच हम काला नमक डाल देंगे। आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सर्दी के दिनों में आप इस तरह की वड़ी जरूर बनाकर खाएं। सर्दी जुकाम से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। अभी मैं आपको बताऊंगी हमें इसे किस स्टेज तक पकाना है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं जो हमारा मिश्रण है वो पका है या नहीं। तो मैंने एक प्लेट में पानी लिया है। पानी में हम थोड़ा सा मिश्रण डालेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए रख देते हैं। तो आप देख सकते हैं जो गुड़ है उसकी एक तार की चाशनी तैयार हो गई है। तो प्लेट में हमने मिश्रण को निकाल के रखा था तो ये भी अच्छे से पक गया है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। तो अब इस मिश्रण को हम चकले पर डाल देंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से जमा दिया है। इसे हमें पतली लेयर के रूप में जमाना है। ये हल्का सा गाढ़ा हो चुका है तो इसे हम कट कर लेते हैं। मैंने इसे कम क्वांटिटी में बनाया है। अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रखना चाहते हैं तो आप इसे ज़्यादा भी बना सकते हैं और इसे 2 से 3 महीने तक एयर टाइट डिब्बे में स्टोर करके रखा जा सकता है। तो इस तरह से हम इसे कट लगाकर छोड़ देंगे और अच्छे से इसे ड्राई होने तक छोड़ देंगे। तो मैंने चकली पर से सारी वड़ियों को निकाल लिया है। आप देख सकते हैं वड़ी बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है। ठंड के दिनों में रोज रात एक वड़ी खाएं और सर्दी खांसी दूर भगाएं। फ्रेंड्स, एक बार इसे जरूर बनाकर देखें। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें
साथ ही में छोटी सी बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो डालूं तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं एक नई मज़ेदार टेस्टी रेसिपी के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स।